अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। अस्सलाम वालेकुम डियर स्टूडेंट्स, ईद मुबारक। आई एम योर मैथ्स टीचर फ्रॉम एप्स एक्सपोर्ट रोड, इट इज़ वीक 8। इंट्रोडक्शन। एज वी ग्रो अप वी एक्सपीरियंस ग्रुप ऑफ थिंग्स सच एज आर फैमिली, ग्रुप ऑफ टॉयज, ग्रुप ऑफ प्लेमेट्स एंड इवेंचुअली ग्रुप ऑफ क्लासमेट्स। इनिशियल एक्टिविटी। Look at the objects below and answer the question that follows. Process questions. Direction: Answer the questions below. Question number 1. How can you group the objects given? Name each group. Question number 2. How many groups can you form? Make a list of it. Question number 3. Is there an object that belongs to more than one group? What are those objects? Question number 4. What do you call now these groups of objects you have formed? Now values integrations. Number 1. In what groups do you belongs right now? Write at least 2. Number 2. How are you going to describe the groups you belong? Number 3. As a student, in what way does these groups you mention boost your confidence? Concept digest in this activity. A group or collection of objects is called a set. Each object in a set is called a member or an element of a set. For examples, set A. Set A is equal to set of objects that can be worn, is equal to shirt, blouse, cap. So shirt, blouse, cap belongs to, it is a symbol of belongs to A, means shirt, blouse and caps are elements of A. Set B. Set of objects that are yellow is equal to balls, blouse, mangoes. So guavas does not belongs to B, means guava is not an element of B, and balls, blouse and mangoes, these are elements of set B. Introduction to sets. A set in mathematics is a collection of well-defined and distinct objects. Explanation of term well-defined. Well-defined means it must be absolutely clear that which object belongs to the set and which does not. Well-defined set is a set with an exact object or element. For example, a subject in grade 7. Yes, it is a well-defined set, because it is a clear whether a subject is taught in grade 7. Next, a popular actor. No, because some people may consider an actor popular while other don't. Its mean well defined means ek aisi cheez jisko aap measure kar sake, theek hai na. For example, kisi ki popularity hai, तो पॉपुलैरिटी को हम लोग मेजर नहीं कर सकते कि वो कितना पॉपुलर है. हो सकता है मैं तो उसको पॉपुलर कहूँ, लेकिन कोई और जो है वो उसके अकॉर्डिंगली वो पॉपुलर ना हो, ठीक है. बट जो फर्स्ट एग्जांपल है इसमें अ सब्जेक्ट इन ग्रेड 7, तो वो स्पेसिफाई है, ठीक है. अगर 7 सब्जेक्ट्स हैं ग्रेड 7 में या 10 सब्जेक्ट्स हैं, तो वो 10 ही हैं. ये नहीं कि एक सेक्शन में 10 है, एक सेक्शन में 7 है, या मैं कह रही हूँ 7 है, एक और स्टूडेंट्स कह रहा है कि 8 है, ठीक है. तो इट्स मीन फर्स्ट एग्जांपल इज़ वेल डिफाइंड एंड सेकंड एग्जांपल इज़ नॉट वेल डिफाइंड. एलिमेंट्स ऑफ अ सेट. द डिफरेंट ऑब्जेक्ट्स दैट फॉर्म अ सेट आर कॉल्ड द एलिमेंट ऑफ अ सेट. द एलिमेंट्स ऑफ अ सेट आर रिटन इन एनी ऑर्डर एंड आर नॉट रिपीटेड. फॉर एग्जांपल ए बी सी. द एलिमेंट्स ऑफ द सेट ए बी सी आर द लेटर्स ए बी सी. Set notation. The members or elements of a set separated by comma and brackets are used outside the comma separated elements. Example given: cat, elephant, comma, elephant, comma, tiger, comma, rabbit. Set are denoted by a capital letter and elements are denoted by a small letter. For example, capital A is equal to in brackets small a comma small b comma small c comma small d comma. Here A is a set containing 4 elements. In set A there are 4 elements: A, B, C and D. So these are 4 alphabets. Important points regarding sets.
A set is a collection of distinct objects. Now, one example of wrong and one example of right. Wrong example. Elements are not distinct. A is equal to A, B, C, B, C, D. Here A and B are repeated. ठीक है, A और B repeat हो रहे हैं, तो इसमें क्या है कि ये सेम एलिमेंट्स हैं जो रिपीट हो रहे हैं. ठीक है, अगर रिपीटिशन होगी तो वो आपका सेट प्रॉपर सेट नहीं होगा. ठीक है, नाउ राइट सेट इज दिस, ए इज इक्वल टू ए बी सी डी. ठीक है, हेयर देयर इज नो रिपीटिशन, कोई डिस्टिंक्ट आपका एलिमेंट नहीं है. नाउ सेकेंड, द नंबर ऑफ एलिमेंट इन अ सेट कैन बी बोथ फाइनाइट और इनफाइनाइट. ठीक है, आपके फाइनाइट भी हो सकते हैं, इनफाइनाइट भी हो सकते हैं. फाइनाइट नंबर वो होते हैं जो लिमिटेड हों, और इनफाइनाइट नंबर्स वो होते हैं जो अनलिमिटेड हों, जिनका एंड या जिनका स्टार्ट आपको ना हो पता हो. ठीक है, सो नाउ हेयर वन एग्जाम्पल ऑफ फाइनाइट नंबर एंड अदर एग्जाम्पल ऑफ इनफाइनाइट नंबर. सो फाइनाइट नंबर्स आर एन इज इक्वल टू 2, 4, 6, दीज आर फाइनाइट नंबर्स, एंड इनफाइनाइट नंबर्स आर दीज 3 कॉमास डिनोट अप टू सो ऑन. ठीक है, -2, -1, 0, 1 एंड 2 अप टू सो ऑन. इट्स मीन इसका स्टार्ट भी आपको नहीं पता और इसका इस सेट का एंड भी आपको नहीं पता. सो दीज आर इनफाइनाइट नंबर्स. नंबर 3, द एलिमेंट्स ऑफ अ सेट कैन बी इन एनी ऑर्डर. चेंजिंग द ऑर्डर ऑफ एलिमेंट्स डज नॉट चेंज एनीथिंग. ठीक है, अगर आप में सेट के अंदर जो एलिमेंट्स हैं उनका ऑर्डर चेंज हो जाए तो उस पे सेट का कोई इफेक्ट नहीं होगा, सेट आपका इक्वल ही रहेगा. ठीक है, फॉर एग्जाम्पल, ए इज इक्वल टू 1, 2, 3. दिस सेट कैन आल्सो बी रिटन एज A is equal to 2, 1, 3 or A is equal to 3, 1, 2 and so on. There are 3 ways to describe a set. Describing a set in words, listing all the elements in a set in set notation, and third one is set builder notation. Number 1, describing a set in words. अ वर्बल डिस्क्रिप्शन, और जिसको आप डिस्क्राइब कर सकें, एक सेंटेंस की फॉर्म में लिख सकें, डैट इज कॉल्ड डिस्क्रिप्टिव फॉर्म ऑफ सेट. ठीक है, एग्जाम्पल गिवन, एस इज द सेट ऑफ ऑल पॉजिटिव इवन इंटीजर्स लेस देन 10. इट्स मीन 10 से लेस जो नंबर्स हैं इवन नंबर्स, पॉजिटिव इवन नंबर्स, फॉर एग्जाम्पल 2, 4, 6, 8, दीज आर 10 पॉजिटिव इवन नंबर्स लेस देन 10. सो हम इसको जब डिस्क्रिप्टिव फॉर्म में लिखें, वर्ड्स की फॉर्म में लिखेंगे, सेंटेंस की फॉर्म में लिखेंगे तो ये हो जाएगा आपका, एस इज द सेट ऑफ ऑल पॉजिटिव इवन इंटीजर्स लेस देन 10. नाउ लिसनिंग ऑल द एलिमेंट्स. लिसनिंग ऑल द एलिमेंट्स ऑफ अ सेट सेपरेटेड बाय कॉमास एंड इनक्लोज्ड विद इन ब्रेसेस और कर्ली ब्रैकेट्स. ठीक है, इसमें हम लोग क्या करते हैं कि हमारे पास जो एलिमेंट्स होते हैं उसमें हम लोग उसको हम लिखते हैं कर्ली ब्रैकेट्स में. ठीक है, जिसको आप फ्लावर ब्रैकेट्स भी कहते हैं. ठीक है, और जो नंबर्स होते हैं वो सेपरेट होते हैं कॉमास से. ठीक है, इन द फॉलोइंग एग्जांपल्स वी राइट द सेट इन टेबुलर फॉर्म. ठीक है, हम इसको लिसनिंग ऑल द एलिमेंट्स जो फॉर्म होते हैं हम इनको टेबुलर फॉर्म भी कहते हैं. ठीक है, फॉर एग्जाम्पल, ए इज इक्वल टू 1, 2, 3, 4 इज द सेट ऑफ फर्स्ट 5 नेचुरल नंबर्स. बी इज इक्वल टू 2, 4, 6, 8 अप टू 50. इट्स मीन 50 तक जितने भी इवन नंबर्स हैं वहाँ तक इज द सेट ऑफ इवन नंबर्स अप टू 50. नंबर सी, 1, 3, 5, 7, 9 इज द सेट ऑफ पॉजिटिव ऑड नंबर्स. अब दी इट इज इनफाइनाइट सेट. ठीक है, इसमें आपको इसका एंड नहीं पता, स्टार्ट तो पता है, 1 से स्टार्ट हो रहा है, बट देर इज नो एंड. सो हम इनको सिंपल कहेंगे दीज आर पॉजिटिव ऑड नंबर्स. सेट बिल्डर नोटेशन. स्पेसिफाई द प्रॉपर्टी और प्रॉपर्टीज डैट ऑल मेंबर्स मस्ट सेटिस्फाई. ठीक है, हेयर एस इज इक्वल टू कर्ली ब्रैकेट्स में ये सेट होते हैं, इसको आप लोग मेंशन करते हैं, एक्स ऑल एलिमेंट ऑफ एक्स, क्लियर, सच दैट दिस लाइन शोज सच दैट एक्स इज द पॉजिटिव इंटीजर लेस देन 100. इट्स मीन 100 से लेस जो पॉजिटिव इंटीजर्स हैं वो सारे इस सेट में हैं. इन वर्ड्स, द सेट एस इज द ऑल एलिमेंट्स एक्स सच दैट एक्स इज पॉजिटिव एंड लेस देन 100. नाउ देयर आर आल्सो 2 or 3 एग्जांपल्स. नाउ नेक्स्ट, एम्प्टी सेट. अ सेट विच डोंट हैव एनी एलिमेंट इज नोन एज एम्प्टी सेट. It is also called null set. Empty set is denoted by this symbol. This symbol is called phi.
ठीक है। अगर ये सिंबल इन कर्ली ब्रैकेट्स के अंदर होगा तो वो एम्प्टी सेट नहीं होगा, ठीक है। एम्प्टी सेट मीन उस कर्ली ब्रैकेट के अंदर कोई सिंबल नहीं होगा, कोई नंबर नहीं होगा, कोई अल्फाबेट नहीं होगा, सिंपल वो एम्प्टी होगा, ठीक है। देन इट्स मीन दैट इज एम्प्टी सेट। नाउ इक्वल सेट, टू सेट्स आर सेट टू बी इक्वल सेट्स इफ दे बोथ हैव एग्जैक्टली सेम एलिमेंट्स, ठीक है। अब इक्वल सेट्स मीन उनका ऑर्डर तो ए और बी, फॉर एग्जांपल जैसे सेट हैं आपके 1 2 3 4, 2 4 3 1, इनके ऑर्डर तो चेंज हैं बट एलिमेंट सेम है। टू सेट ए में भी है, टू सेट बी में भी है, वन सेट ए में भी है, वन सेट बी में भी है, थ्री सेट ए में भी है, थ्री सेट बी में भी है। सिमिलरली आपका फोर जो है सेट ए में भी है, सेट बी में भी है। और इसके अलावा इनके नंबर ऑफ एलिमेंट्स, एन ऑफ ए मीन्स नंबर ऑफ एलिमेंट्स इन सेट ए कितने हैं, फोर। नंबर ऑफ एलिमेंट्स इन सेट बी कितने हैं, फोर। आपके एलिमेंट्स भी इक्वल होने चाहिए और जो एलिमेंट्स हैं वो एलिमेंट्स के नंबर्स भी इक्वल होने चाहिए और एलिमेंट्स भी इक्वल होने चाहिए, ठीक है। ऑर्डर ऑर्डर आपका सेट्स में चेंज हो सकता है। ओके जी, ओके जी स्टूडेंट्स, अल्लाह हाफिज़।